एक छोटी सी मुर्गी थी, लेकिन उसके सपने बहुत बड़े थे। उसने डिसाइड किया, मैं सुपर मुर्गी बनूंगी। एक रात एक चलक लोमड़ी फार्म में घुस गई। उसका प्लान था, सब अंडे चुरा लो। मुर्गी ने लोमड़ी को देख लिया। मुर्गी बोली, अब टाइम आ गया है सुपर मोड ऑन करने का। लोमड़ी अंडे लेकर भाग गई, लेकिन सुपर मुर्गी ने कहा, रुक जा चोरनी, क्या वह नागमणि लेकर मानेगी? लोमड़ी ने माफी मांगी और मुर्गी बन गई सबकी हीरो। अब सब उससे सुपर मुर्गी कहते हैं। मॉरल ऑफ द स्टोरी, हीरो बनने के लिए बड़ा होना जरूरी नहीं, दिल बड़ा होना चाहिए।